थोड़ा सा भी इसलिए भी है वही बोल। सेशन प्रॉपर ले नहीं दी। ये है यहाँ पर थोड़ा सा। आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। बस कुछ नहीं करना, आपको कुछ नहीं करना। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, ठीक है। पहले आपने अंदर पकड़ा लीजिए, छोड़ दीजिए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। छोड़ लीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। एक और लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए। छोड़िए, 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 यार, छोड़िए, छोड़िए। ठीक है, देखो, ठीक है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, ठीक है, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। ये क्या था? लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। जहाँ जितना प्रॉब्लम होता है उतना ही आवाज, छोड़िए। अरे बाप रे, क्या था ये? कैसा लग रहा है अभी बहुत अच्छा, मेरे लाइफ का पहला एक्सपीरियंस है ये कैरो प्रैक्टिस और कैरो थेरेपी। मैंने पहली बार देखा भी, और आज मैं सुबह से ये सुन रही थी कि इस टाइप की भी कोई थेरेपी होती है। मैंने वीडियोस तो देखा है, बट सेल्फ मैंने पहली बार इसको ऑब्जर्व किया और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और मैं बिल्कुल आग्रह करूंगी कि आप लोगों को तकलीफ है तो बिल्कुल आप थेरेपी कराने से मत डरिए, क्योंकि रिलैक्सेशन आपको यहीं से मिलेगा। थैंक यू सो मच भैया, थैंक यू सो मच।